अगर आप भी अपने नाम की रिंगटोन बनाना चाहते हो तो सबसे पहले मुझे फॉलो करके वीडियो को सेव कर लो। अब मेरी बायो में जाकर यहाँ पर टैप करना, फिर फर्स्ट लिंक पर क्लिक करके यहाँ सर्च करो रिंगटोन। अब इस पोस्ट को ओपन करके नीचे स्क्रॉल करना और इस लिंक पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पर अपना फेवरेट सॉन्ग ऐड कर लेना, फिर ऊपर अपना नेम टाइप करके टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेना और सिंपली नीचे क्रिएट रिंगटोन पर क्लिक करते ही आपकी रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी, जिसे आप सुन सकते हो। विकास कुमार, आपका फोन आया है। अगर मजेदार लगा हो तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना।